मैं हवा को इतनी तेजी से घुमाता हूं कि तेल की जरूरत ही महसूस ना हो। तुम कहते हो हेल्दी चॉइस, लेकिन मुझे पता है तुम बस अपनी क्रेविंग्स को जस्टिफाई कर रहे हो। मैं क्रिस्प भी देता हूं, गिल्ट भी गर्म करता हूं, दोनों एक साथ। जब तुम सब नए गैजेट्स का शोर मचा रहे थे, मैं तब भी ख्वाबों को गोल्डन ब्राउन कर रहा था। सिंपल हूं लेकिन कंसिस्टेंट हूं, ओरिजिनल हीट में हूं और क्रिस्प की लेगेसी भी। मैं फास्ट हूं, शायद थोड़ा लाउड भी। सेकंड्स के अंदर लेफ्ट ओवर्स को जिंदा कर देता हूं। लोग कहे मैं बेसिक हूं, लेकिन बिजी दुनिया में स्पीड ही सर्वाइवल है। मैं जल्दी में नहीं होता, मैं धीरे धीरे फ्लेवर्स को गहरा करता हूं। रोस्ट, बेक, ग्रिल, सब्र मेरा वेपन है। तुम सेकंड्स गिनते हो, मैं परफेक्ट टेक्सचर बनाता हूं।